हेलो माय डियर स्टूडेंट्स, वेलकम इन अवर माय यूट्यूब चैनल। तो फ्रेंड्स, अगर आप किसी भी गवर्नमेंट एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं तो प्लीज़ आज ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें, जिससे आपको हमारे आने वाले वीडियोज़ मिल सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। आज का टॉपिक है हमारा कंप्यूटर जीके से संबंधित, जिसमें जिन स्टूडेंटों ने CPCT का एग्ज़ाम फॉर्म डाला है वो इस वीडियो को देखें, जिससे उसको कंप्यूटर रिलेटेड सारे क्वेश्चन अवेलेबल हो सकें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। कंप्यूटर जीके का आज का फर्स्ट क्वेश्चन, प्रिंट के लिए कौन सा मेन्यू सिलेक्ट किया जाता है? तो इसका आंसर आप नोट कीजिए, फाइल मेन्यू प्रिंट के लिए सिलेक्ट किया जाता है। सेकंड क्वेश्चन है आपका, प्रयोक्ता दस्तावेज को जो नाम देता है उसे क्या कहते हैं? आप आंसर नोट कीजिए, प्रयोक्ता दस्तावेज को जो नाम देता है उसे फाइल नेम कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका थर्ड नंबर का, कट, कॉपी और पेस्ट के लिए कौन सा मेन्यू सिलेक्ट किया जाता है? तो इसका आंसर आप नोट कीजिए, कट, कॉपी और पेस्ट करने के लिए एडिट मेन्यू सिलेक्ट किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका कंप्यूटर का फोर्थ नंबर का, लॉजिकल मेमोरी को समान आकार के ब्लॉकों में भंजित करने के लिए क्या कहते हैं? इसका आंसर आप नोट कीजिए, लॉजिकल मेमोरी को समान आकार के ब्लॉकों में भंजित करने को पेज कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका फिफ्थ नंबर का, आप नोट कीजिए, एक्सेल में एक्टिव सेल के कंटेंट्स को कौन डिस्प्ले करता है? इसका आंसर है आपका, एक्सेल में एक्टिव सेल के कंटेंट्स को फॉर्मूला बार डिस्प्ले करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका सिक्स नंबर, समग्र डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करने के लिए कौन सी की का प्रयोग किया जाता है? इसका आंसर आप नोट कीजिए, समग्र डॉक्यूमेंट को सिलेक्ट करने के लिए Ctrl+A का यूज़ किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका सेवन्थ नंबर का, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल डॉक्यूमेंट में सेल एड्रेस में क्या होता है? इसका आंसर आप नोट कीजिए, माइक्रोसॉफ्ट ऑफिस एक्सेल डॉक्यूमेंट में सेल एड्रेस से पहले कॉलम फिर रो का नाम आता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 8 नंबर का, किस कमांड की सहायता से हम किसी दस्तावेज को बचा सकते हैं? इसका आंसर आप नोट कीजिए, Ctrl+S कमांड की सहायता से हम किसी भी दस्तावेज को बचा सकते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आप नोट कीजिए 9th नंबर का, विंडोज आधारित पर्सनल कंप्यूटरों पर निम्नांकित में से कौन सा पैकेज डाटाबेस के रूप में अधिक पाया जाता है? इसका आंसर आप नोट कीजिए, विंडोज आधारित पर्सनल कंप्यूटरों पर MS एक्सेल डाटाबेस के रूप में अधिक पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप नोट कीजिए 10th नंबर का, कंप्यूटर में संचित फाइलों के समूह को क्या कहा जाता है? इसका आंसर आप नोट कीजिए, कंप्यूटर में संचित फाइलों के समूह को डायरेक्टरी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 11th नंबर का, किसी डाटाबेस के डाटा फाइलों की सूची को क्या कहा जाता है? इसका आंसर आप नोट कीजिए, किसी भी डाटाबेस के डाटा फाइलों की सूची को डाटा डिक्शनरी कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 12th नंबर का, शब्द संसाधन में डॉक्यूमेंट के भीतर टेक्स्ट को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने को क्या कहते हैं? इसका आंसर आप नोट कीजिए, शब्द संसाधन में डॉक्यूमेंट के भीतर टेक्स्ट को एक स्थान से दूसरे स्थान पर ले जाने को कट एवं पेस्ट कहा जाता है। कट एवं पेस्ट कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 30 नंबर का, MS एक्सेल क्या है? इसका आंसर है आपका, MS एक्सेल एक विंडो पर आधारित स्प्रेडशीट पैकेज है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 14 नंबर का, स्प्रेडशीट में डाटा कैसे ऑर्गेनाइज होता है? तो इसका आंसर आप नोट कीजिए, स्प्रेडशीट में डाटा रोज एंड कॉलम्स में ऑर्गेनाइज किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 15 नंबर का, नोट कीजिए, एक्सेल वर्कबुक संग्रह है
तो इसका आंसर है एक्सेल वर्कबुक वर्कशीट का संग्रह है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 16 नंबर का, वर्ड प्रोसेस्ड डॉक्यूमेंट क्रिएट करते समय इस चरण में यूजर स्क्रीन और प्रिंटेड फॉर्म दोनों में पेज पर दिखते वर्ड्स चेंज करता है। इसका आंसर आप नोट कीजिए। वर्ड प्रोसेस्ड डॉक्यूमेंट क्रिएट करते समय इस चरण में यूजर स्क्रीन और प्रिंटेड फॉर्म दोनों में एडिटिंग टेक्स्ट पेज पर दिखते वर्ड्स चेंज करता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 17 नंबर का, नोट कीजिए आप। टेक्स्ट आधारित डॉक्यूमेंट तैयार करने वाले सॉफ्टवेयर को क्या कहते हैं? इसका आंसर आप नोट कीजिए। टेक्स्ट आधारित डॉक्यूमेंट तैयार करने वाले सॉफ्टवेयर को वर्ड प्रोसेसर कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 18 नंबर का, नोट कीजिए। एमएस वर्ड में स्पेलिंग को सही करने के लिए किस प्रोग्राम का उपयोग किया जाता है? तो इसका आंसर है आपका एमएस वर्ड में स्पेलिंग को सही करने के लिए स्पेल चेक प्रोग्राम का उपयोग किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 19 नंबर का, आप नोट कीजिए। स्प्रेडशीट प्रोग्राम में किसका संबंध वर्कशीट और डॉक्यूमेंट से है? इसका आंसर है आपका स्प्रेडशीट प्रोग्राम में वर्कबुक का संबंध वर्कशीट और डॉक्यूमेंट से है। नेक्स्ट क्वेश्चन आप नोट कीजिए 20 नंबर का है आपका, कंप्यूटर से संबंधित। डॉक्यूमेंट क्रिएट करने के लिए आप फाइल मेन्यू पर किस कमांड का प्रयोग करते हैं? इसका आंसर आप नोट कीजिए। डॉक्यूमेंट क्रिएट करने के लिए आप फाइल मेन्यू पर न्यू कमांड का प्रयोग करते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आता है आपका 21 नंबर का, किसके प्रयोग से आप एमएस वर्ड आरंभ कर सकते हैं? इसका आंसर आप नोट कीजिए। स्टार्ट का प्रयोग करके आप एमएस वर्ड आरंभ कर सकते हैं। क्वेश्चन नंबर 22 है आपका, सारे वर्ड डॉक्यूमेंट का डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन क्या है? इसका आंसर आप नोट कीजिए। सारे वर्ड डॉक्यूमेंट का डिफ़ॉल्ट फाइल एक्सटेंशन DOC होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है आपका 23 नंबर का, कंप्यूटर से रिलेटेड। नोट कीजिए आप, किसी कॉलम में टेक्स्ट प्रायः किस अलाइन में होते हैं? इसका आंसर आप नोट कीजिए। किसी कॉलम्स में टेक्स्ट प्रायः लेफ्ट अलाइन में होते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन आपका 24 नंबर का, एक्सेल में किस विकल्प के प्रयोग से आप चार्ट बनाए जा सकते हैं? क्वेश्चन है आपका 24 नंबर का, एक्सेल में किस विकल्प के प्रयोग से चार्ट बनाए जा सकते हैं? इसका आंसर आप नोट कीजिए। एक्सेल में चार्ट विजार्ड विकल्प का प्रयोग करके चार्ट बनाए जा सकते हैं। आपका लास्ट क्वेश्चन है कंप्यूटर का, बाय डिफ़ॉल्ट डॉक्यूमेंट किस मोड में प्रिंट होता है? इसका आंसर आप नोट कीजिए। बाय डिफ़ॉल्ट डॉक्यूमेंट पोर्ट्रेट मोड में प्रिंट होता है। तो फ्रेंड्स, अगर आपको हमारा वीडियो पसंद आया तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें एंड सब्सक्राइब करें और हमारे आने वाली वीडियो आप तक जिससे पहुंच सकें। थैंक्स फॉर वॉचिंग माय वीडियोज़।